कर्ड और ये है योगर्ट। फ़र्क क्या है भाई? ये कर्ड है जो घर में दूध को जमाकर बनाया जाता है। इसमें नेचुरली बैक्टीरिया डेवलप होते हैं जो मिल्क को थोड़ा खट्टा और थिक बना देते हैं। इंडिया में इसे दही भी कहा जाता है। ये योगर्ट है जो स्पेशली सिलेक्टेड बैक्टीरिया कल्चर से बनाया जाता है। इसका टेस्ट ज़्यादा स्मूथ, क्रीमी और कंट्रोल्ड होता है। मार्केट वाले फ्लेवर्ड योगर्ट भी इसी कैटेगरी में आते हैं। ये है माइक्रोवेव और ये है ओवन। फ़र्क क्या है भाई? ये माइक्रोवेव है जो फूड को माइक्रोवेव वेव्स की हेल्प से अंदर से हीट करता है। इसका यूज़ मेनली फूड गर्म करने में, पॉपकॉर्न बनाने में और क्विक कुकिंग के लिए किया जाता है। ये ओवन है जो हॉट एयर और हीटिंग रॉड्स की हेल्प से फूड को बाहर से इवनली कुक करता है। इसका यूज़ केक बेकिंग, पिज़्ज़ा, कुकीज़ और ग्रिलिंग के लिए होता है।